सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प। पर आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Redmi Note 40 Pro 5G के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करें। जैसे आवाज़ कम आ रही है उसको बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो, अगर वॉल्यूम से कोई भी और रिलेटेड प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगी। सेटिंग को ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होता है। सर्च का आइकन देखने को मिलता है, आपको यहाँ पे क्लिक करना। यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है MONO, इतना लिखो। सर्च करके मोनो का ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन, तो इस पे आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद मोनो वाला ऑप्शन को ऑन कर देना फर्स्ट नंबर पे। इसको ऑन करने के बाद यहाँ से कम करना चाहते हो आवाज़ तो कम कर सकते हो, बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से बढ़ा सकते हो। जो भी प्रॉब्लम होगी यहाँ से सोल्व हो जाएगी। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और